नमस्कार स्टूडेंट। क्या आप मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में असिस्टेंट ग्रेड 3 टाइपिंग टेस्ट देंगे? क्या आप ITI स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं? यदि हाँ, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक होने वाला है। चलिए क्लास शुरू करते हैं। स्टूडेंट, आज की क्लास में 30 WPM डिक्टेशन का अभ्यास करेंगे, जो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट असिस्टेंट ग्रेड 3 टाइपिंग टेस्ट एंड ITI हिंदी शॉर्ट हैंड एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। डिक्टेशन 5 सेकंड बाद शुरू होगी। 5, 4, 3, 2, 1, स्टार्ट। लालची आदमी सदा मारा जाता है। तुम कौन हो? तुम्हारा क्या नाम है? वह बहुत बड़ा आदमी हो गया है। अब बात बात में बिगड़ जाता है। हम सरस्वती को हासिल करेंगे। यह हमने पहले ही से निश्चय किया है। सामने जो लाल साहब लंबी छड़ी लिए खड़े हैं, कोमा, उनके द्वारा कई ऐसे काम हुए हैं जिनको आज छोटे डैश बड़े सब मानते हैं, फुल स्टॉप। मैं इतना काम तो तुरंत ही कर सकता हूँ, कोमा, मेरे नीचे और भी बहुत से काम करने वाले आदमी हैं, फुल स्टॉप, जो तमाम कामों को आसानी से कर सकते हैं, फुल स्टॉप। चिराग के तले हमेशा अंधेरा ही रहता है, फुल स्टॉप। एक नगर में एक बुढ़िया रहती थी, फुल स्टॉप। वह बहुत गरीब परिवार की थी, फुल स्टॉप। लोगों की मजदूरी करके अपना पेट पालती थी, कोमा, जब उसके पास कुछ पैसा हो गया तो उसने उन पैसों से एक मुर्गी मूल
ली फुल स्टॉप। वह मुर्गी रोज एक अंडा दिया करती थी, कौमा बुढ़िया उसको बेच कर अपना काम चलाती थी, कौमा एक दिन बुढ़िया ने सोचा कि मुर्गी का पेट चीर कर सारे अंडे निकाल कर रख लेना चाहिए, कौमा जिससे बहुत सा दाम मिल जाएगा, फुल स्टॉप। यह सोचकर उसने मुर्गी को पकड़कर छुरी से उसका पेट चीर डाला, फुल स्टॉप। मगर वहाँ एक अंडा भी ना निकला, कौमा तब तो बुढ़िया को बहुत अफसोस हुआ और पछताने लगी, फुल स्टॉप। इससे हमें यह पता चलता है कि लालच एक दम बुरी बला है और हमें कभी भी लालच नहीं करनी चाहिए, फुल स्टॉप। स्टूडेंट डिक्टेशन को बार बार लिखना ही नहीं है, पढ़ना है और अनुवाद भी करना है। पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगी। जल्द ही 35-40 की सीरीज में शुरू करने वाला हूं, तो जल्दी से आप अपनी स्पीड बढ़ा लीजिए, जो तैयार रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और वीडियो फ्रेंड्स अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है।